हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ तापूसी और तापूसीज़ किचन में आप सभी का स्वागत है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाले सारे रेसिपी आप तक आसानी से पहुँच पाए। और रेसिपीज़ को आप लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पालक मूंग बनाने के लिए सबसे पहले मैं टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बनाऊंगी। टमाटर, अदरक, लहसुन का पेस्ट तैयार है। अब मैंने 200 ग्राम चिकन लिए हैं और चिकन को अच्छे से साफ करके पानी में धोकर रखे हैं। अब मैं इसमें डालूंगी हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ चम्मच धनिया पाउडर और 1/4 चम्मच जीरा पाउडर। टमाटर, अदरक, लहसुन का पेस्ट डालेंगे 2 चम्मच और 1-2 चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। अच्छे से मिलाना है और इसे मैरिनेट करके 20 से 25 मिनट रख देना है। कढ़ाई में 1 कप पानी डालेंगे और इसमें पालक को डालेंगे और 1-2 मिनट पालक को अच्छे से पानी में उबालेंगे। एक 2 मिनट बाद पालक को हम निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के बाद हम मिक्सर में पेस्ट बनाएंगे। कढ़ाई में 2-3 चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल गर्म होने पर इसमें 1/4 चम्मच जीरा डालेंगे। एक कटी हुई प्याज है और प्याज को डालकर मैं भून लूँगी। इसे हल्का फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है प्याज को। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर, अदरक, लहसुन की पेस्ट, मसाले को 2-3 मिनट पकाना है अच्छे से। अब मैं इसमें डालूंगी 1 चम्मच नमक, मसाले में 2 चम्मच पानी डालूंगी ताकि मसाला अच्छे से भुन जाए। अब हम इसमें डालेंगे चिकन। मैरिनेट किया हुआ चिकन को मैंने 20 मिनट रखे थे और उस चिकन को डालकर अच्छे से मसाले के साथ पकाएंगे। एक तेजपत्ता डालूंगी, अब मैं लीड को लगाऊंगी और 5 मिनट बाद इसे चेक करना है। सात मिनट बाद लीड को खोलकर चेक करूंगी और चिकन को अच्छे से मिलाएंगे। और अब हम इसमें डालेंगे चीनी, 1/4 चम्मच चीनी डालेंगे। चिकन को मसाले के साथ 2-3 मिनट अच्छे से पकाऊंगी।
पालक का पेस्ट डालकर इसे अच्छे से मिलाएंगे और फिर से ढक्कन लगाकर 2-3 मिनट इसे पकाएंगे। इसमें डालूंगी 1/4 चम्मच गरम मसाला पाउडर और 1 चम्मच बटर। अच्छे से मिलाएंगे और लिड को ढककर 2-3 मिनट के लिए इसे पकाएंगे। 2-3 मिनट बाद लिड को खोलेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। चिकन हमारा लगभग तैयार है। तो फ्रेंड, हमारा पालक मुर्ग तैयार है और इसे आप चावल, रोटी, पराठा सभी के साथ खा सकते हैं और ये बहुत टेस्टी बनता है। आप भी ज़रूर ट्राई करें। और अब हम गैस को ऑफ कर देंगे।